इसको बांध कर क्यों रखा है? क्या परेशान है इसको? अरे भाई उसको खोलना मत, जहाँ पर तहाँ उछलने लगता है। अरे भाई इसको डॉक्टर से दिखाओ, बांधने से थोड़ी ना ठीक हो जाएगा। अरे भाई इसको अकेले नहीं ले जा सकते, साथ में चलो चलते हैं। अबे साले पकड़ मारो जो पकड़ पकड़ तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। अब देख तू अब देख तू अब तू गया बेटा। ले